Good morning, students. Our today's topic is B.T. Cotton, which is on page number 208 of your NCERT book. Some strains of Bacillus thuringiensis produce proteins that kill certain insects such as Lepidopterans, Coleopterans, and Dipterans. Bacillus thuringiensis is a bacteria, that is short form is BT. So it is a bacterium which produces protein, some special protein which can kill tobacco worms, beetles, flies, mosquitoes, etc. So this bacteria produces a special protein that can kill these insects. B. thuringiensis forms protein crystals during a particular phase of their growth. So this bacteria produces some special type of protein during their life cycle, in a particular phase of their life cycle. These crystals contain a toxic insecticidal protein. Because these crystals contain a protein which can kill the insects. Why does this toxin not kill the bacillus? Now question arises, when this protein is present in the bacterium, why this protein is not killing the bacterium? The answer is, this protein is in inactive form, but when an insect ingests this, जब वो इंसेक्ट के गट में चली जाती है तो उसकी उस एल्कलाइन पीएच में वो एक्टिव हो जाती है और वो उस इंटेस्टाइन में पोर्स क्रिएट कर देती है, स्वेलिंग ला देती है और एवेंचुअली उस इंसेक्ट की डेथ हो जाती है. द बीटी टॉक्सिन प्रोटीन एग्जिस्ट एज इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन्स बट वंस एन इंसेक्ट ingest the inactive toxin, it is converted into an active form of toxin due to the alkaline pH of the gut, which solubilize the crystals. The activated toxins bind to the surface of midgut epithelial cells and create pores that cause cell swelling and lysis. Lysis means breakdown, and eventually cause death of the insect. क्लियर. तो बीटी कॉटन में बेसिलस थ्रंजाइजेनेसिस एक बैक्टीरिया है जो कि एक स्पेशल प्रोटीन्स बनाता है जिसको खाने से इंसेक्ट की डेथ हो जाती है, क्योंकि वो इंसेक्ट की एल्कलाइन पीएच में वो एक्टिव हो जाती है प्रोटीन और उसमें स्वेलिंग या ब्रेक डाउन या इन्फेक्शन कॉज करके उस इंसेक्ट की डेथ कॉज कर देती है. Specific BT toxin genes were isolated from Bacillus thuringiensis and incorporated into the several crop plants such as cotton. तो इस Bacillus thuringiensis का हमने वो जीन निकाल के उसको कुछ क्रॉप प्लांट्स में ऐड कर दिया, जैसे कि एग्जाम्पल है कॉटन प्लांट में ऐड कर दिया. इसलिए जब भी कोई इंसेक्ट उस कॉटन प्लांट के बॉलवर्म्स को खाने आएगा तो उस इंसेक्ट की डेथ हो जाएगी. The choice of genes depends upon the crop and the targeted pest. किस पेस्ट को टारगेट करना है उस वही जीन हम उसमें ऐड करते हैं कॉटन प्लांट में. As most BT toxins are insect group specific, they affect a certain group of insects only. The toxin is coded by a gene named CRY. उस टॉक्सिन को जो प्रोटीन बना रहा है उसका जीन का नाम दे दिया है हमने CRY. देयर आर अ नंबर ऑफ देम. फॉर एग्जांपल द प्रोटीन्स इनकोडेड बाय द जीन CRY1AC, CRY2AB कंट्रोल द कॉटन बॉल वॉर्म्स एंड दैट ऑफ CRY1AB कंट्रोल्स कॉर्न बोरर. सो डिफरेंट जीन्स कंट्रोल द डिफरेंट बॉल वॉर्म्स. नेक्स्ट इज पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स. सेवरल निमेटोड्स पैरासिटाइज अ वाइड वैरायटी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स इंक्लूडिंग ह्यूमन बीइंग्स. अ निमेटोड मिलेडोगाइनी इनकॉग्निशिया इन्फेक्ट्स द रूट्स ऑफ
tobacco plants and cause a great reduction in yield. A novel strategy was adopted to prevent this infestation, which was based on the process of RNA interference. RNA interference takes place in all eukaryotic organisms as a method of cellular defense. Eukaryotic cells mein RNA interference ka mechanism naturally hi chalta hai taki unme wo apne cells ko protect kar sake, cells ko defense kar se de paaye. This method involves silencing of a specific mRNA due to complementary double-stranded molecule that binds to and prevents translation of the mRNA silencing. इस मेथड में क्या होता है, एक निमेटोड है जिसका नाम है मिलेडोगाइनी इनकॉग्निशिया, जो कि टोबैको प्लांट्स की रूट्स को इन्फेक्ट करता है. तो हमने उस ऐसा वे निकालना है ताकि वो निमेटोड वो ऐसी प्रोटीन ना बना पाए जो कि टोबैको प्लांट्स को हार्म कर रही है. हमने क्या किया, निमेटोड में कोई डीएनए का सेगमेंट है जो कि आरएनए बनाता है, उस आरएनए से एक पर्टिकुलर प्रोटीन बनती है, वो प्रोटीन टोबैको प्लांट को हार्म पहुंचा रही है. ठीक है, हमने ऐसा करना है कि वो प्रोटीन ही ना बने. तो हमने क्या किया कि डीएनए से आरएनए तक तो बनने दिया बाय द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, अब आरएनए से वो प्रोटीन बनने नहीं देंगे ताकि वो प्रोटीन नहीं बनेगी तो वो टोबैको प्लांट को हार्म नहीं कर पाएगा. तो हमने ऐसी एक प्रोसीजर निकाला कि जो निमेटोड का आरएनए है वहीं पे साइलेंस हो जाए, वो आगे इंटरफियर ना कर पाए, टोबैको को हार्म ना दे पाए. तो हमने उस आरएनए के अगेंस्ट एक उसका कॉम्प्लीमेंट्री तैयार करके डाल दिया ताकि दोनों आरएनए आपस में क्वाइल हो जाएं और डबल स्टैंडर्ड आरएनए बन जाए. ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए आगे प्रोटीन सिंथेसिस नहीं कर पाएगा, उसमें ट्रांसलेशन नहीं हो पाएगी. जब वो ट्रांसलेशन नहीं हो पाई, प्रोटीन्स नहीं बनी, तो वो टोबैको प्लांट्स को हार्म नहीं कर पाएगा. क्लियर कि नेमेटोड में जो प्रोटीन्स बन रही हैं वो हमने प्रोटीन्स नहीं बनने देनी, ताकि वहीं पे उसके एमआरएनए को साइलेंस कर देना है. इसीलिए इस प्रोसेस का नाम है आरएनए इंटरफेरेंस. आरएनए इंटरफेरेंस मीन्स जो निमेटोड के आरएनए के साथ ही इंटरफेरेंस करना है, उसको रुकावट डालनी है ताकि वो आगे प्रोटीन्स ना बना पाए. इसके लिए हमने क्या किया कि एक ऐसा जीन लिया. वो जीन हम कहाँ से ले सकते हैं, या तो वायरस से ले लिया जिसके पास आरएनए का जेनेटिक मटेरियल है, या मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट से, इनको हम ट्रांसपोन्स भी कहते हैं. तो हमने वो डीएनए जो हमें बनाना है वो हमने कहाँ से लिया, या तो वायरस से ले सकते हैं, या हम ट्रांसपोन्स जेनेटिक मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट से भी ले सकते हैं. उसको हमने एक टोबैको सेल में डाल दिया, जो हमने निमेटोड स्पेसिफिक जीन एक लिया जो कि उस आरएनए को कॉम्प्लीमेंट्री तरह से है, उसको हमने एक टोबैको के सेल में डाल दिया. ऐसा जीन, वो एक ऐसा डीएनए है कि जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना रहा है. एक स्पेशल टाइप का जीन डाला जो कि डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना रहा है. यूजली आरएनए का एक ही स्ट्रैंड होता है, यहाँ पे वो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना रहा है. जब वो निमेटोड टोबैको प्लांट को इन्फेक्ट करेगा तो ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए निमेटोड की बॉडी में एंटर कर जाएगा. निमेटोड की बॉडी में एक प्रोटीन है डाइसर, DICER. डाइसर एक प्रोटीन है जो कि उसको उसके स्मॉल पार्ट्स कर देगी. इन स्मॉल पार्ट्स को कहते हैं स्मॉल इंटरफियरिंग आरएनए. जो एक डबल स्टैंडर्ड आरएनए हमने दिया निमेटोड की बॉडी में, उसके स्मॉल पार्ट्स कर देगी, जिसको बोलेंगे हम स्मॉल इंटरफियरिंग आरएनए. फिर एक और अदर प्रोटीन होगी जो कि इस आरएनए को और ब्रेक करके सिंगल स्टैंडर्ड कर देगी, जो कि इसका कॉम्प्लीमेंट्री होगा जो निमेटोड का पास एमआरएनए है. ये जाकर निमेटोड के एमआरएनए के साथ में क्वाइलिंग कर लेगा और उसकी सिंथेसिस को आगे स्टॉप कर देगा. तो यहाँ पे ये डबल स्टैंडर्ड बन जाएगा आरएनए. मेन पर्पस क्या है कि हमने निमेटोड में जो भी आरएनए एमआरएनए है उसका एक कॉम्प्लीमेंट्री तैयार करना है जो कि उसके साथ में क्वाइल कर ले और उसको साइलेंट कर दे,
उसकी आगे प्रोटीन सिंथेसिस ना हो पाए. क्लियर. सो फॉर नाउ फ्रॉम द बुक, दिस मेथड इन्वॉल्व्स साइलेंसिंग ऑफ अ स्पेसिफिक mRNA ड्यू टू अ कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल दैट बाइंड्स टू एंड प्रिवेंट्स ट्रांसलेशन ऑफ mRNA. बताया है, अभी आपको बताया कि जैसे डबल स्टैंडर्ड RNA लिया, वो जाएगा और निमेटोड के mRNA के साथ में कॉइलिंग कर लेगा और उसको साइलेंट कर देगा. द सोर्स ऑफ दिस कॉम्प्लीमेंट्री RNA could be from an infection by virus having RNA genome or mobile genetic elements. इनको हम transpones भी कहते हैं और jumping genes भी कहते हैं, because ये अपनी position को change करते रहते हैं. कुछ ऐसे genes होते हैं DNA में, कुछ ऐसा part है जो कि अपने आप को change करता रह रहा है, उसे हम jumping genes या genetic mobile genetic elements या transpones कहते हैं. तो हम वहाँ से इसका जेनेटिक मटेरियल ले सकते हैं दैट रेप्लिकेट वाया एन RNA इंटरमीडिएट. अब इसको ट्रांसफ़र करने के लिए हम एक वेक्टर यूज़ करते हैं, दैट वेक्टर इज़ एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर. सो यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर, नेमेटोड स्पेसिफिक जीन्स वर इंट्रोड्यूस्ड इनटू द होस्ट सेल. यहाँ पे होस्ट सेल कौन सा है? टोबैको प्लांट. टोबैको प्लांट में हमने ये जो निमेटोड के स्पेसिफिक जीन्स हैं, निमेटोड के जो कॉम्प्लीमेंट्री वो जीन्स हैं, वो हमें टोबैको प्लांट में एंटर करवाने हैं. उसके लिए हम एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर का यूज़ कर रहे हैं. एग्रोबैक्टीरियम मींस एक बैक्टीरिया है जो कि टोबैको प्लांट में के अंदर जाएगा और उस जीन को ट्रांसफ़र कर देगा. एग्रोबैक्टीरियम में प्लाज्मिड्स भी हैं, छोटे जेनेटिक मटीरियल्स भी हैं. हम जो निमेटोड का स्पेसिफिक जीन्स है वो एग्रोबैक्टीरियम के प्लाज्मिड के साथ में कंबाइन करवा देंगे. तभी तो जेनेटिकली मॉडिफाइड कर दिया इस तरह से हमने, तो उसमें ऐड करके हम उसको टोबैको सेल में ऐड करवा देंगे. एग्रोबैक्टीरियम के प्लाज्मिड में हम निमेटोड का स्पेसिफिक जीन डालकर उसको टोबैको सेल में एंटर करवा देंगे. द इंट्रोडक्शन ऑफ DNA was such that it produces both sense and anti-sense RNA in the host cell. ये DNA कुछ स्पेशल टाइप का DNA है जो कि सेंस और एंटीसेंस दो तरह के RNA बना रहा है. यूजली तो एक RNA बनता है, पर यहाँ पर एक स्पेशल टाइप का DNA ऐड करवाया गया ये जेनेटिकली चेंज करके, ताकि वो दो तरह की RNA बना रहा है, सेंस एंड एंटीसेंस RNA in the tobacco plants, tobacco cells. These two RNAs are being complementary to each other, formed a double-stranded that initiate RNA. ये दोनों RNA आपस में complementary हैं, तो double-stranded RNA बन गया. अब यहाँ से हमारा RNA interference start हो गया, तो वो जाकर क्या है, nematode cell में enter करेंगे और वहाँ जाके डिफरेंट प्रोटीन्स हैं जो इसको ब्रेक करेंगी, और ब्रेक करके एक सिंगल स्ट्रैंड आरएनए का रह जाएगा और वो सिंगल स्ट्रैंड जाकर निमेटोड के एमआरएनए के साथ में कॉइलिंग कर लेगा. द कॉन्सिक्वेंस वॉज दैट द पैरासाइट कुड नॉट सर्वाइव इन अ ट्रांसजेनिक होस्ट एक्सप्रेसिंग स्पेसिफिक इंटरफियरिंग आरएनए. अब जब डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन गया तो आगे प्रोटीन सिंथेसिस नहीं हो पाएंगी. जब प्रोटीन नहीं कर पाएगा तो वो ऑर्गेनिज्म निमेटोड बहुत ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाएगा, और वो अपने एक इंटरमीडिएट स्टेज में कब तक रहेगा, और कुछ देर के बाद वो डाई कर जाएगा. द ट्रांसजेनिक प्लांट देयरफॉर गॉट इटसेल्फ प्रोटेक्टेड फ्रॉम द पैरासाइट. इस तरह से जो टोबैको प्लांट है उसने अपने आप को निमेटोड के पेस्ट से, पैथोजन से, अपने आप को पैरासाइट से अपने आप को बचा लिया. क्लियर. तो ये है आरएनए इंटरफेरेंस. नाम इसलिए दिया क्योंकि हमने इसमें आरएनए की इंटरफेरेंस को रोक दिया. आई होप दिस इज क्लियर. दिस इज द मैकेनिज्म ऑफ आरएनए इंटरफेरेंस बाय डायग्राम दे हैव शोन यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर. दिस बैक्टीरिया इज यूज्ड एज अ वेक्टर. द निमेटोड स्पेसिफिक जीन्स आर एंटर्ड इनटू द टोबैको सेल. हियर दे फॉर्म डबल स्ट्रैंडेड आरएनए. This when the nematode affects the tobacco cell, this double-stranded RNA enters in the body of the nematode. There, the protein dicer cut this RNA into small fragments. This is known as small interfering RNA.
Then another protein changes its shape, changes into RISC. Leave this one, this is not in your NCRT. So then it also make that into a single-stranded RNA. Here it was double-stranded RNA. RISC protein changes into a single-stranded RNA. This single-stranded RNA then combines with the mRNA of the nematode. DNA, from DNA, mRNA is formed. From mRNA, this combines with the nematode-specific RNA, with this single-stranded RNA. And so doubling occurs, coiling occurs, and so translation is blocked. So this is the process of RNA interference. I hope this is clear. Thank you.